यहाँ रंग धीरे धीरे जिंदगी में बदलते हैं और तस्वीरें हकीकत बनकर सामने आती है। इतनी खूबसूरत रोड है ये। कहाँ जा रहे हो भाई साहब, इतना सामान ले गए? हेलो क्यूट घर। आज की ये राइड थोड़ी अलग है, ना भीड़ ना शोर, बस पहाड़ की खामोशी और रास्तों की कहानी। ये सिर्फ एक राइड नहीं, ये सुकून की तलाश है, जहाँ हर मोड़ पर एक नया नज़ारा और हर सांस में ताजगी है। तो चलिए इस अनदेखी खूबसूरत रास्ते पर मेरे साथ चलते हैं। हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग फ्रॉम सोमेश्वर। तो कल रात को यहाँ आके मैंने रुक गया था। तो आज का जो भी प्लान है, मैं नहा धो के तैयार हो चुका हूँ। ब्रेकफास्ट करूँगा। ब्रेकफास्ट क्या, यहाँ कुछ है नहीं, इस होम स्टे में कुछ मिलता नहीं है, तो मैंने अपने साथ कुछ बिस्किट वगैरह, केले वगैरह है, यही सब खा लूँगा। रास्ते में कहीं पे चाय शाय पी लूँगा और रवाना हो जाऊँगा आज दिल्ली के लिए। तो रूट जो है, आज का रूट मैंने प्लान किया है, ये एक नया रूट है मेरे लिए। मैंने इस रूट से कभी नहीं गया और ये इतना पॉपुलर रूट है भी नहीं। कल मैंने मैप में सर्च करता करता अचानक ही ये रूट मिल गया था, तो मैं आपको दिखाता हूँ रूट एग्जैक्टली कहाँ से मैं जा रहा हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ सोमेश्वर है, यहाँ हूँ मैं। यहाँ से ये रूट जो है, ये रूट से जनरली होता क्या है कि लोग यहाँ आते हैं, यहाँ आके यहाँ माछखाली होता हुआ रानी के तोता निकल जाते हैं। तो ये कॉमन रूट है। यहाँ से आप अगर जाओगे तो कैंची धाम पड़ जाएगा रास्ते में, यहाँ कहीं पे। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसको अवॉइड कर रहा हूँ, इस रूट को। तो मैं सीधा, ये देख रहा हूँ, नीचे अल्मोड़ा होता हुआ एकदम सीधा उतर रहा हूँ। अल्मोड़ा होता हुआ यहाँ से ये आएगा कोवारा से होता हुआ यहाँ धानाचुली एक जगह है, पहाड़ के ऊपर है, थोड़ा हाइट पे है। यहाँ से अगर यहाँ मैं पहुँच पाता हूँ तो यहाँ से बहुत आसान हो जाएगा नीचे जाना, मतलब भीमताल आ जाएगा। भीमताल के बाद हल्द्वानी वगैरह बहुत जल्दी पहुँच जाऊँगा। सोमेश्वर से धानाचुली का जो डिस्टेंस है वो लगभग 95.4 किलोमीटर है और ये कवर करने में 3 घंटे लग जाएंगे बस। इस रूट के बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं है। मैंने गूगल मैप में सर्च किया था क्योंकि कैंची धाम को लेके मुझे ज़रा पैनिक सा हो रहा था, ये बहुत ख़तरनाक जाम होता है। तो मुझे ये रूट मिला और इस रूट में ज़्यादा लोग जाते नहीं है, ना किसी को पता है। लोकल से पूछा था, उनको भी पता नहीं है इस रूट के बारे में। तो मज़ा आएगा दोस्तों, ये एडवेंचर होने वाला है आज। वीडियो में बने रहना। दोस्तों तैयार हो चुका हूँ, तो अभी बस जाने की तैयारी है। दिल्ली बता रहे हैं 9.5 घंटे लगने हैं, तो देखता हूँ कितने बजे पहुँचता हूँ। अब तो 10 बज चुका है, तो 10 बजे निकल रहा हूँ भाई, एक नया रूट लेता हुआ। तो दोस्तों निकलने लगा हूँ, अभी सोमेश्वर से निकल चुका हूँ। 10 बज रहा है सुबह के। अगर सही तरह से चलाऊँ, ढंग से चलाऊँ, तो पहुँच जाऊँगा बाय 8:39 दिल्ली। तो पेट्रोल जो है 1 किलोमीटर दूर है पेट्रोल पंप। यही कह रहे थे लोकल्स। यहाँ का व्यूज़ देखो, नज़ारा देखो यार। ये छोटी सी बच्ची क्या लेके जा रही है साइकिल में। यार छोटे शहरों में ना बचपन बहुत मज़ेदार होगी। ये रहा पेट्रोल पंप। टैंकी कर लेता हूँ फुल। आगे कहाँ मिलेगा देखेंगे, बार बार रुकना नहीं है यार। इनके पास ना ऑनलाइन नहीं है। बताओ, ज़माना ऐसा है, बिना ऑनलाइन के कैसे चलता है। ये बिल्कुल वही जो कंट्री सॉन्ग है ना, कंट्री रोड टेक मी होम, वो वाली रोड है बिल्कुल। वाह, मेरे जो पीछे है एक बस है, क्योंकि रोड बहुत नैरो है, ओवरटेक करना बड़ा मुश्किल होगा। देखो यार, ये जो स्टेप फार्मिंग है यहाँ भरा हुआ है। यहाँ के जो मेन जो लाइफ मेंटेन करने का जो तरीका है वो फार्मिंग है। अच्छा, ये जो धान लगे हुए हैं ना अभी, ये जून तक पक जाएगा। फिर जून के बाद सारे धान जो है वो कट जाएंगे। उसके बाद जो है खेत बिल्कुल खाली हो जाएगा। तो उसके बाद का जो ग्रीन का सीज़न है वो सीज़न शुरू होगा आफ्टर रेन से। आप जुलाई से अगस्त सितंबर तक आ सकते हो। तो यहाँ आपको ग्रीन ही ग्रीन देखने को मिलेगा। क्या ही जगह है, नहीं देखो तो सही। मंकी, ये डायलॉग मुझे बहुत याद है, जैक स्पैरो। मंकी नहीं, सीढ़ी देखो कैसे ऊपर जा रही है। चढ़ने में हालत ख़राब हो जाती होगी, लेकिन पहाड़ियों को तो आदत है।
हम अगर यहाँ रहने लगे आके अचानक तो समझ रहे हो ना, गर्मी हो रही है अभी इस वक्त ना। मैं अंदर एक वो पहना था, फ्लिंच का जो होता है इनर टाइप, वो पहन लिया था। मैंने सोचा था अगर हाइट गेन कर लिया तो शायद ऊपर ठंड होगी, तो गर्मी हो रही है अभी। मैं ये कहना चाह रहा था, अगर आप यहाँ आना चाहो ना, जुलाई से अगस्त एकदम हरा भरा रहता है वो, बिकॉज ऑफ द रेनी सीजन ना, तब आओ। बहुत सुंदर होता है ये जगह। इस वक्त अगर आ सको तो बहुत बढ़िया। इस वक्त भी फार्मिंग की वजह से सब ग्रीन दिख रहा है, फ्रेश दिख रहा है, अभी भी सुंदर लग रहा है सब कुछ। मैंने अभी लास्ट होम स्टे में रहा था यार, सस्ता था 600 रुपीज़। इसका जो तकिया है ना, पिलो, वो बड़े हार्ड थे यार, तो नींद आई नहीं मुझे सारी रात। जो ना बहुत जैसे नींद होती है उस तरह की नींद ले नहीं पाया मैं। ये होम स्टे बिल्कुल मेन रोड पे साथ था, तो इसी वजह से मेरे लिए आसान हो गया था। सब बैगेज वगैरह निकालने में, उतारने में भी उस बंदे ने मदद करी है। बाकी आप बिंता में रह सकते हो। बिंता भी बहुत सुंदर जगह है। बिंता और सोमेश्वर के बीच में जो स्ट्रेच है, वहाँ भी कहीं भी आप रह सकते हो। होम स्टेज अवेलेबल है, वहाँ पर रह के एक्सप्लोर कर सकते हो। यहाँ आओ तो एक्सप्लोर ज़रूर करना, गाँव में बहुत सुंदर है सारे गाँव। एक नदी है मेरे नीचे, पानी थोड़ा सा कम है क्योंकि अभी पानी ना होने का ही सीज़न है। बारिश तो अभी हुई थी बस थोड़ी सी। और ये जो देख रहे हो ना, सूखे पत्ते पाइन के, भाई इसके ऊपर स्कीट करने का बड़ा चांस रहता है। इसके ऊपर चढ़ाना मत बाइक को, ये बहुत ही ज़्यादा फिसलन होती है इसमें। यह है एक डिसीजन लेने का टाइम। ये जो रोड है ऊपर से, यहाँ से देख रहे हो, ये जा रहा है रानीखेत, माछखाली, कोसी। ये रोड जा रहा है, जो रोड मैंने कहा था जो नया सा रोड है, उसी रोड में। तो एक बारी मुझे मैप चेक कर लेता हूँ एक बारी, फिर डिसाइड करता हूँ कहाँ जाऊँ। धानचूली 2 घंटे का रास्ता है, 83 किलोमीटर्स। भाई साहब 3 घंटे का रास्ता है। पेट्रोल पंप कहाँ है भाई साहब? ये आगे पेट्रोल पंप है कहीं पे? नहीं, अल्मोड़ा। अरे ये धानचूली में नहीं है? धानचूली 30 किलोमीटर। एक ये रास्ता है जो धानचूली वाली रास्ता है ना? मछली होगा। ये देखो आप, ये धानचूली है। धानचूली से फिर वो होता है ना, फिर ये हल्द्वानी पास पड़ जाता है, यहाँ रास्ता है। एग्जैक्ट अभी क्या दिखा रहा है? अभी तो यहाँ 3 घंटे लग जाएंगे। 83 किलोमीटर है धानचूली, लेकिन रास्ते में कोई पेट्रोल पंप है कि नहीं, ये बड़ा चक्कर हो जाएगा। है ना, कोशी में दिखा रहा होगा, वो बंद है। अच्छा, कोशी में है बंद है वो तो कहीं नहीं। यार पेट्रोल पंप के चक्कर में ना बहुत पीछे आना पड़ा यार, शिट। गाइस लेट तो हो ही चुका हूँ, तो वापस आना पड़ा पेट्रोल के लिए। तो अभी जो है पानी, बहुत ही प्यास लग रही है, पानी पी लेता हूँ। चाय यहाँ मिल रही है, चाय भी पी लूँगा। उसके बाद फिर जाना है भाई। कितने बजे पहुँचूँगा ये पता नहीं है। बाकी जगह बहुत सुंदर है, ये आप देख सकते हो। ऐसा कुछ बहुत ही सुंदर जगह है। सोमेश्वर विधानसभा नहीं, ये क्या, ये भी सोमेश्वर पड़ता है क्या? सोमेश्वर जो है इतना बड़ा जगह है। मतलब ये तो मैं दूसरा रूट लिया है भाई, थोड़ा सा तो इज्जत करो दूसरे रूट का। बट इट इज़ वेरी नाइस, वेरी ब्यूटीफुल। वाह क्या ग्रीन है यार। स्वागत करने के लिए दोनों साइड में ग्रीन पेड़ है। मेरी स्वागत हो रही है ग्रीन पेड़ों से। थैंक यू। वाह मैन, दिस इज़ वेरी नाइस, वेरी ब्यूटीफुल। हमें सीधा ही जाना होगा।
भाई साहब ये हल्द्वानी इधर। व्यू देखो दोस्तों, व्यू एकदम एक क्लास 5 स्टार व्यू भाई। कैमरा बंद करने का ना टाइम ही नहीं मिलता, मौका ही नहीं मिलता है। कैमरा बंद करो 2 मिनट में ऐसा व्यू आ जाता है कि ऑन करना पड़ जाता है। कैमरा जो है एक चार्ज हो रहा है, एक बैटरी लगा हुआ है, 2 ही बैटरी है मेरे पास। और ये ना बहुत नोटोरियस है यार, गोप्रो का बैटरीज बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। अल्मोड़ा 8 किलोमीटर, मैं अल्मोड़ा आ रहा हूँ। अबे यार ये क्या हुआ, धानचूली वाला रोड का क्या हुआ पता नहीं। अब मैं रुक के मैप भी नहीं देख सकता क्योंकि पीछे इतनी गाड़ी आ रही है ना, उनको ओवरटेक बड़े मुश्किल से किया है मैंने। क्या रोड है भाई, मज़ा ही आ गया यार रियली। बिल्कुल भी मैं बढ़ा चढ़ा के नहीं कह रहा हूँ। इस रोड में ना कॉर्नरिंग करने में, हर चीज़ में ही मज़ा आ रहा है। नज़ारा ही नज़ारा है यार। मुझे पता नहीं है कैमरा का एंगल, अगर इसे बिटरे कर दिया कैमरा के एंगल ने फिर और बात है, अदरवाइज हल्द्वानी 100 किलोमीटर है यहाँ से। ग्रेट। पहाड़ों के ऊपर इतने, कौन सा शहर बसा है अल्मोड़ा में भी हो सकता है, अल्मोड़ा है ये है। यहाँ भाई ढाबा है रोड साइड में, यहीं पे अब खाना खाऊंगा, भूख भी लग रही है। ऑर्डर क्या है, दाल चावल राजमा और ऑमलेट। तो ये जो रोड है यहाँ से मैं आया, अभी इधर से जाना है हल्द्वानी। अच्छा तो अभी थोड़ा कन्फ्यूजन है। अच्छा एक बात बताना, ये जो धानाचूली है, धानाचूली का रास्ता इधर से है क्या? पुल से सीधा। रोड कैसी है, सही है? तो दोस्तों अभी जो है खाना शाना खा लिया। खाना ठीक था, मतलब ख़ास नहीं था। और पेट्रोल भी मैंने टंकी फुल करा लिया ताकि टेंशन ही ख़त्म हो जाए पेट्रोल का। ये रोड बढ़िया है नो डाउट, लेकिन इस रोड से जाने से ना कैंची धाम आ जाएगा एंड आई डोंट वांट टू। भाई ये दानाचूली इधर ही है? हाँ सीधा ना, अच्छा चलो जी सीधा जाना है दानाचूली, क्योंकि इसी रोड से चलते हैं। एक नया रूट है, इसको तो एक्सप्लोर करना ही चाहिए। किनारा रिजॉर्ट एंड कैफ़े, बाय बाय। लोग जनरली ये रोड लेते नहीं हैं, आई डोंट नो व्हाई। घूमना पड़ता होगा, थोड़ा ज़्यादा दूर पड़ता होगा। एटलीस्ट मुझे वो डीजल का धुआं से बच जाऊँ भाई। इस रोड में लोग बहुत कम है, लग ही रहा है ऐसा। नीचे खाई है, ज़बरदस्त गहरी वाली खाई, लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ कि भाई मुझे खाई में नहीं चलाना बाइक मुझे रोड पे ही चलानी है। चिड़िया बोल रही है। काफ़ी ऊंचा है ये जगह। अस्पताल है आगे, ओके। हेलो क्यूट घर, मुझे भी रख लो यार अंदर। इतने प्यारा प्यारा घर है यार यहाँ पे, देखो तो सही। एक एक फ्रेम बन रहा है, बिल्कुल समझ लो ना, एक एक फ्रेम बन रहा है यहाँ पे। आ गए भाई, आ गए लोग, आ गए घर के लोग वापस आ गए। कहाँ जा रहे हो भाई साहब, इतना सामान ले गए? कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो? सतखेल।
जंगल सुरक्षित है। अच्छा, कोई जंगल आ गया भाई। जंगल, जंगल का मतलब होता है डरावनी चीज़ें। वाओ, व्हाट अ हाउस। चलो भाई चलो, जंगल के अंदर से मंगल करता हुआ। कॉफ़ी पी लूँ क्या? नहीं, छोड़ो। नाइस व्यू रेस्टोरेंट, चाय। भाई धाना चलो इधर ही है। हाँ, यहाँ से भी सही पड़ता है, यहाँ से भी ऊपर से भी। अच्छा। हाँ, नीचे वाला शॉर्ट पड़ेगा इसलिए आपको। अच्छा यहाँ से 3 ओवर जाएंगे, बोले ना लेफ्ट ना लेफ्ट। अच्छा। एक छोटा सा कट लिया था मैंने। ये कट से जो है अभी ज़्यादा दूर नहीं है जहाँ जा रहा हूँ। तो ये जो रोड है इसी से आना था। चलो, तो जो कह रहा था दोस्तों मेरा ना, ये इतनी खूबसूरत रोड है ये, मैं और बिना शूट किए रह नहीं पाया। ये घर देखो यार, क्या कैरेक्टर है इस घर में। पुराना सा घर, शायद कोई रहता नहीं हो आजकल, लेकिन कितनी सुंदर है। रोड साइड में फ्लावर्स लगे हुए हैं। मैंने अभी रुक गया था भाई फ्लावर शूट करने के लिए, DSLR से अपना शूट किया कुछ फ्लावर्स। इसके देखो ना, दीवारों में कितनी सुंदर फ्लावर्स लगे हुए हैं, है ना। देखो चारों ओर फ्लावर ही फ्लावर है। ये घर देखो कैसा टूटा फूटा सा है। चलो यार, अब चलना है भाई। टार्न देख रहे हो किस तरह टार्न है ये, एकदम खतरनाक वाला यू टर्न। ये अच्छा है, ये रोड ना वो नहीं है, हाईवे या मेन रोड नहीं है ना, ये पतली गली से निकल रहा है। मैं निकल रहा हूँ, मैंने ये गूगल मैप में ढूंढ ढांढ के निकाला था। तो बढ़िया है, ऐसा रोड ही एक्सप्लोर करना चाहिए। रात में तो इस रोड में चला ही नहीं सकते, मुझे नहीं लगता। पूरा जंगल है यहाँ। ये जगह है, सुंदर सी जगह है एक। सर में हो रहा है दर्द, एक केमिस्ट का दुकान मिल जाए, दवा लेना पड़ेगा। ये कौन सा ब्रिज है मुझे पता नहीं है। ये ब्रिज हमेशा आता है और मुझे इसकी चिड़िया बैठे हैं इलेक्ट्रिक पोल लाइट तार पे, बड़ा सही लग रहा है। अब नदी बिल्कुल सूखा हुआ है। अच्छा, यही इसके बाद ही है जंगल, जहाँ होगा मंगल। हाँ भाई, इधर भी है नदी। ये कॉर्बेट रिवर है क्या, पता नहीं कौन सी है। दोस्तों अभी सुबह मैंने 10 सवा 10 बजे शुरू किया था राइड, और अब हो रहा है 7 आई थिंक सो। हाँ, 7:13। और अब मैं रुद्रपुर पहुंचने वाला हूँ भाई। एक्चुअली ये जो है ना, मैंने बहुत रुका है बीच में, हॉल्ट लिया है, बहुत शूट किया है, तो ये सब चीज़ में टाइम तो लग ही जाता है। नहीं तो मैं कब का पहुँच जाता, मतलब बहुत आगे बढ़ जाता मैं अब तक। लेकिन वही है, थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा। मुझे लगता है 11, साढ़े 11, 12 बजे पहुँचूँगा घर। कोई नहीं, एटलीस्ट पहाड़ से तो उतर गया। दिन में रोशनी रहते रहते। पीछे बड़ा ख़तरनाक एक्सीडेंट हो रखा है। गाड़ी जो है ना बिल्कुल पिसा हुआ है और डिवाइडर का ऊपर चढ़ी हुई है गाड़ी। भाई साहब, पता नहीं क्या हुआ है।
मुझे देखने से लगता नहीं है कोई अंदर जिंदा भी होगा, जिंदा रह पाएगा। ये देखो, ये इस तरह के लगा है रिफ्लेक्टर, जहाँ भी क्रॉसिंग है ना, ये कहीं कहीं तो बहुत ज़्यादा लगा दिया, मतलब 3-4 रो। सो दोस्तों, बैक टू होम। ये मैं बैग से उतर रहा हूँ, एक बैग अभी उतारा है, ये सैडल बैग्स रह गए। अब टाइम जो हो रहा है 12:20, जबकि मुझे पहुंचना था आई थिंक 10:30 बजे तक पहुंचना था। लेकिन मैंने इतना कुछ किया रोड में, एक्टिविटीज़ शूट और भी तरह तरह की चीज़ें देर हो गई, कोई बात नहीं। तो अभी जो है ऊपर जाना है भाई, सारा सामान ऊपर ले जाना है, फिर नहा धो के और रेस्ट। तो हाँ, वीडियो यहीं पे एंड करता हूँ। अच्छी लगी है लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।